से कर रखी है उसने, ये सारी चीजें हो रही हैं, तो ये समझना होगा। तो एक तरफा आप चीजें नहीं कर सकते, क्वीन नहीं बना सकते, महारानी नहीं बना सकते आप, जब तक कि जनता ना बनाए। और जनता ने साफ दिखा दिया है, क्योंकि रुबीना जो है वो एक दो नहीं, कॉन्टेस्ट जो हुआ था उसमें भी हारी थी, और कॉन्टेस्ट हारने के साथ साथ ये भी है कि जो ट्रेंड है आज का, जो ऑलमोस्ट 4 मिलियन होने वाला है, उस ट्रेंड में किस तरीके से राहुल वैद्य जो है छाए हुए हैं, और कितना उनके साथ बुरा किया है बिग बॉस के मेकर्स ने, जिस तरीके से उनको स्क्रिप्टेड तरीके से बाहर भेजा, होटल में रखा। और ये बातें बताओ कैसे, आपने अगर शो आज देखा हो तो ध्यान से होगा, क्योंकि जब एली और वो बात करे तो उसमें बातें निकल आ रही कि मिला नहीं भाई, मुझे सब पता है तू बोल रहा है, तो वो एली भी जानता है कि इसके साथ गलत हो गया, किस तरीके से घर से बाहर भेजा गया था, और ये जब क्या वापस किया? आया तो फिर ये भगोड़ा दोबारा करना था। सलमान खान भगोड़ा करें, आप सोचिए ना कितना बुरा लग रहा होगा। ये सारी चीजें हैं। ओके जी, आरकेवी हाँ हाँ हाँ, वेरी नाइस। और करो। रूबीना चुबीना नहीं, ऐसे नहीं बोलते। ओके, मनु वापस ऐसे आएगा या नहीं? ये आना तो चाहिए, मुझे बनाओ लगता है दोबारा उसके पिग बाद आ जाएगा। सर, आज रूबीना की ऑन करना। स्क्रीन सिस्टर गरिमा का वीडियो आया है, जिसमें उन्होंने क्लियर किया है कि जो रूबीना टीवी पर दिख रही है वो रियल नहीं है, वो अपनी इमेज बचाने की कोशिश कर रही है। देखिए, रूबीना की इमेज का मुझे पता नहीं, वो कैसी है क्या है, मुझे नहीं पता इस बारे में, लेकिन मैं सिर्फ इतना एक एग्जांपल छोटा सा दे सकता हूँ कि कोई कलाकार अगर 5 साल आप किसी सीरियल में लीड एक्ट्रेस के रूप में रही हो, और उसके मोस्ट रिस्पेक्टेड, मोस्ट सीनियर, मोस्ट जो 40 साल से फिल्मों में है, आप उनका नाम भूल गए, आप सुदेश बेरी का नाम भूल गए, आप उनको खड़क सिंह के नाम से बोलेंगे, खड़क सिंह जी। खड़क सिंह जी उनका ऑन स्क्रीन नाम था। आप सोचिए तो सही, सुदेश बेरी जैसा कलाकार, यार इतना बड़ा कलाकार है, टीवी में एक नहीं 50 बड़े बड़े सीरियल दे रखे हैं, बड़े बड़े, कितनी फिल्में उन्होंने की है, उनका नाम भूल जाना शर्म की करो बात है। तो अगेन इससे नूनी। ये भी पता चलता है कि नूनी आप अगेन कितना माइंड चीजों को ध्यान में रखते हो, करो कितना चीजों को तवज्जो देते हो। करो आप अपने सीनियर आर्टिस्ट का नाम भूल गए, हद की बात है। चलिए, करना। सर आपको क्या प्रॉब्लम है रूबीना से? मैंने कहा मुझे कोई प्रॉब्लम करो ना। बहुत शानदार है, रूबीना जीते, मैं तो ये कहता हूँ बस। ठीक है, आप खुश होने चाहिए यार। आपका फोन नंबर लीक हो चुका है, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। पप्पू आर्मी का, ओके। सिद्धनाथ का अपडेट, सिद्धनाथ गोवा गए हैं, आज निकल लिए थे, वीडियो हमने आपको दिखा दिया था फुल एचडी क्वालिटी में, और गोवा में उनका प्रोजेक्ट है श्रेया घोषाल के साथ। करना। श्रेया घोषाल का कोई गाना है, बनो रोमांटिक नंबर पिक होगा, बनो। उस पे ये होंगे। ओके ओके ओके, आगे का सवाल लेते हैं। शहनाज गिल ने विकास से थोड़ी भी बात नहीं की, ऐसा क्यों? बीबी 13 में तो शहनाज उनकी दोस्त थी। बात नहीं की का मतलब क्या